आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं कि आप अगर गोदरेज एसी के नॉइज को लेकर चिंतित हैं या फ्रेंड्स अगर आपको लगता है कि गोदरेज एसी में नॉइज ज़्यादा है तो उन सभी के लिए फ्रेंड्स आज हम ये वीडियो बनाए हैं। तो गोदरेज एसी का जो नॉइज है फ्रेंड्स वो सिर्फ इसके ब्लोअर का है। ब्लोअर में जो फैन का स्पीड है वो काफ़ी तेज है। अगर आप उसको नॉर्मली 1 पे रखेंगे, ऑटो नहीं करेंगे फैन की स्पीड को जो कि आपके रिमोट में है, तो आपको काफी हद तक कम आएगा। अब अगर कन्वर्टर इसको यूज करते हैं तो C1 तो फ्रंट में कंप्रेसर का है। इसमें कंप्रेसर जो है फुल स्पीड में चलेगा, आपका 110% के हिसाब से कूलिंग ज्यादा करेगा। तो C2 है, C3 है, C4 है, C5 है, तो ये सब से आपको नॉइज से कोई मतलब नहीं है। आपका कंप्रेसर का एफिशिएंसी बस बढ़ जाएगा। तो आप अगर नॉइज ज़्यादा लग रहा है तो बस फैन की स्पीड को आप कम कर दीजिए, तो काफ़ी हद तक जो है फैन का जो स्पीड है उससे आपको नॉइज कम लगेगा। और सब जो साइलेंट एसी है उसमें जो फैन का जो नॉइज है ब्लोअर का, तो उसमें होता क्या है फ्रेंड्स, फैन भी चलाने का जरूरत पड़ता है। इसमें हमें ऐसा नहीं लगता कि फैन अलग से ऑन करने की जरूरत है। इसके ब्लोअर में काफी पावर है जो कि आपको फैन का भी जरूरत नहीं पड़ेगा। तो फ्रेंड्स अगर फैन इसलिए चलाया जाता है फ्रेंड्स, जैसे आप 25 डिग्री पे एसी कर दीजिए और पूरे रूम में सर्कुलेशन के लिए फैन काफी लोग चला देते हैं, हम भी चलाते हैं। उससे एनर्जी भी सेव होता है और फैन जो है सब जगह डिस्ट्रीब्यूट भी कर देता है। तो गोदरेज एसी का जो ब्लोअर है वो 1 पे ही काफी अच्छा एयर फ्लो करता है, जिससे आपको फिर फैन अलग से चलाने का जरूरत नहीं पड़ता। तो एक हिसाब से ये अच्छा भी है, एक हिसाब से अगर आप बहुत साइलेंट भी हैं थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंस आपको महसूस होता होगा, लेकिन आपको 1 दिन 2 दिन 4 दिन यूज करेंगे तो आप फ्लेक्सिबल हो जाएंगे और आपको कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो फ्रेंड्स बस इसका यही एक तरीका है कि आप अपने गोदरेज एसी के रिमोट के फैन का जो बटन है उसको आप ऑटो ना करके बिल्कुल 1 पे रखिए। देखिए 2 पे करने में थोड़ा सा फैन का स्पीड और तेज हो गया, 3 पे करने पे और तेज हो गया। तो ऑटो करेंगे तो वो ऑटोमेटिक वो एडजस्ट करेगा। उससे अच्छा आप फैन को 1 पे ही रखिए। ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो थोड़ा सा इंफॉर्मेटिव लगा हो। वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक शेयर जरूर करिएगा। ओके फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो तक के लिए बाय।